गाइस देख सकते हो ये मेरा हेलमेट है और इससे काफ़ी मेरे को मदद मिला है विंड नॉइज़ प्रॉब्लम के बारे में। और आप देख सकते हो ये मास्क मैंने लगाया है जो बाज़ार से मिल जाएगा आपको 15-20 रुपए में। ये जो पैडिंग है, पैडिंग खोल के हमने लगाया है, इससे काफ़ी ज़्यादा मुझे मदद मिला है। आप लोग भी ट्राई कर सकते हो इससे। और विंड नॉइज़ भी बहुत ही कम हो गया, 90% कम हो जाएगा अगर ये ट्राई करोगे तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर और कमेंट करें ज़रूर।